माता जी नीतीश कुमार कितना खुश हैं आप लोग? खुश नहीं, भांगला हवा से हम ही हो। हम इतने जाने हो कि हमार बीए पोता करके मारा चला हो, हमार भीख मांग मांग पढ़ाइयो, हमार बेटा मैट्रिक करके घर में झुपा हो, हम कौची खुश रहो ओकरा से? कोई खुश नहीं हो। भी जब हम जाइयो कोई मजूरी लावे कोई डीलर की यहाँ तक आधार कार्ड लाइए, तो भतार कार्ड लाइए, तो अथी अथी बना के आवासी बना के लाइए, तो जो सब कुछ हम बना के ले बगैर रोजी के ला सकिए बेटा। हम पेट ब्लॉक जाइए तो कहा औरत डेली आता है, चाचा करता है, तो पेट ऐसा चंडाल कि अपना बेटा से भी अलग हो जाए। क्या बेटा नहीं खाए दे तो यही सरकार ही भीख मांगे, तो सरकार दे है 400 रुपया। 20 साल हमारे मर्दाना के गुजरला हो गए, 400 रुपया दे है। ओहो 400 में 3 साल आरोप लगा दल है, किसी के पैसा नहीं दो, झूठ बोलता है। कोई झूठ बोलता है कि हमारे मर्दाना ही बात नहीं हो लिया। नर लोग पूरे गांव की हमारे मर गया, पूरे गांव से पहले विचार लेला गोवाला है। सो घर के सांगो बर बस्ती है, सो घर गोवाला तो एकदम खुश नहीं है। नहीं, हम उससे कुछ खुश नहीं है। हमारा बेटा की नौकरी दे दे, पोता की नौकरी दे दे, हमारे गांव के सुरक्षित कर दे। घर नहीं, दुआर नहीं, रास्ता नहीं, बाट नहीं, एक होना कादो वो दहाज पर उड़ा है, और हम कादो में बुलाइए हंसुआ लेके जे भीख मांगल घास गड़े। अगर 10 बीघा जमीन रहते कहाँ घास गड़े जीतिए, अभी कुट्टी निकाल के खिले कासिम की बाधिया में लैट्रिन जीवन तो हनी तो खदेर तो सब है पुलिस लैट्रिन बनवा दल के वीडियो से, वीडियो आके बना दल के, और वीडियो तर जाइए ठहरिए कितना ठहरू, कम से कम तो हम ठहरियो लगा को कि 4 साल। अब तो लैट्रिन बोझ हवा फिरते फिरते भातल जाए और की कहल का है क्या बेब परद होके बोला घर से लगाए। हाँ से लगाइए, अब घर से लगेलियो। अब 1500 रुपया मुखिया बनलो है, अभी जितलो है तेलिया वो बलंगा परोला, ओकर अभी ले उधार नहीं दिलियो है। कहीं जब हमरा लेटरिन के पैसा नहीं देतो तो तोरा नहीं देबो। अब हम बेईमान जोरे बेईमान बन समझलो। हम अपनो बारे बोलियो कि हाँ वो मांगे ले अले, तो हम कही कि हम बेईमान जोरे बेईमान बनाइयो। और चाहे तो तू नीतीशवा, अरे तो नरेंद्र मोदी, चाहे तो उड़ा दे हमारे बाल बच्चा के, और चाहे तो बचा दे। और हमरे पर नरेंद्र मोदी है और हमरे पर नीतीश कुमार है। जनता पर दहाज उड़ता है और जनता यहाँ मारल चलता है। सरकार खाद दे रहा नहीं कहलिए सरकार 500 रुपया दे रहा है कि खाइए नीमक रोटी और बन रही है भीतर में, और ओकरो से होवो तो ओकर कहना हो कि बाहर नहीं निकलिए, तब नीमक कहाँ के कहीं मांगिए, नीमक धुरी के बना लिए, बाहर नहीं निकालिए। तो गाड़ी घोड़ा बन के लिए है, और जरी गो टैक्सी चलवा है, मारुति कार टम ओकरा में कहा 30 रुपया भाड़ा लाइए 3 डेक के। कल दीजिएगा पोता के हमार दाम भार बुखार लगाल कि अभी जो जीवे न तो कभो करुणमा होले, इस मौसम में बुखार लगा ले जबरदस्त। और जब नारदी गई लेके पर नीतीश कुमार के वोट नहीं वोट देवो, केकरो नहीं देवो यार, सबके चूल्हा में झोंक देवो। अब हम बढ़ाइयो नीतीश